इस जेसीबी के मालिक ने इस ड्राइवर के टैलेंट को आजमाने के लिए उसे एक चैलेंज दिया और कहा कि अगर वह इस जेसीबी को इस नाले के उस पार पहुंचा देगा तो वह उसे नौकरी पर रख लेगा, लेकिन अगर वह ऐसा नहीं कर पाया तो उसे अपनी नौकरी से हाथ धोना पड़ेगा। ड्राइवर थोड़ा सा नाराज हुआ, लेकिन उसने सोचा कि ये अच्छा मौका है अपने मालिक को इम्प्रेस करने का, इसलिए उसने मालिक के चैलेंज को एक्सेप्ट कर लिया। लेकिन मालिक को ये नहीं पता था कि वो इस काम को बरसों से करता आ रहा है, जिस वजह से उसके लिए इस चैलेंज को पार करना बाएं हाथ का खेल था। सबसे पहले उसने सामने के टायर्स को दूसरी साइड पर पहुंचाया और लोडर बकेट को जमीन पर रख दिया। सब कुछ सेट हो जाने के बाद उसने पीछे वाले मेन बकेट को जमीन पर रखकर प्रेशर से आगे की तरफ धक्का दिया, जिससे मशीन बड़ी ही आसानी से नाले के उस पार पहुंच गई। ड्राइवर के इस टैलेंट को देखकर मालिक ने तुरंत उसे नौकरी